ಅದೇ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಎಲ್ಲರೂ ತಗೊಳ್ಳೋದು ತುಂಬ ನಿಂದಿರುವುದಲ್ಲಿ हेलो 500 600 700 700 700 700 800 800 800 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये जाने 800 रुपये 800 रुपये करो जापुर में भाई जाने बोलो 800 900 1000 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1400 रुपये 1400 रुपये जाने क्या है सपने का पैसे देने का 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये करो मक्का छोड़ के 2200 रुपये 2200 रुपये हो गए 2200 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये करो जी 2100 100 रुपये सब के 150 रुपये 150 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये जाने 200 रुपये 200 रुपये करो शोभा गया मैं 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये करो जी बोलो 3 है बोलो 200 300 400 500 500 600 700 700 अच्छा माला है बोला 700 रुपये ले बाद में क्या किरकिर करने को आता जोड़ो बोल 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये ऊपर का 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये करो 1000 रुपये करो जी बोलो 100 200 300 300 300 300 300 400 500 500 600 600 650 600 रुपये हो गए 650 रुपये 700 650 रुपये 700 रुपये 750 रुपये 750 रुपये करो SHP 900 1000 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1400 1500 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये करो जी भैया जरीना ब्रांड बोलो 500 600 700 700 800 900 1000 1100 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये करो जी नाम बोलो भाई 1800 रुपये 1800 रुपये जाने बा 1800 रुपये 1800 रुपये करो जी उनको बोलो ये 2 बोला ये 2 ये सिंगल वाला कितने ऐसी बोला 3 है क्या 1 है 500 रुपये करो मक्का बोलो 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये मक्का